मूवीज के साउंड इफेक्ट्स ऐसे रिकॉर्ड होते हैं जिसे देखकर आप भी हैरान हो जाएंगे। नंबर 1, दोस्तों मूवीज में जब हम सेलिब्रेशन सीन या फिर अन्य सीन में पटाखों की जो आवाज सुनते हैं उसे कुछ इस तरह से गाड़ी के नीचे बैलून्स रखकर रिकॉर्ड किया जाता है, जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं। नंबर 2, पत्थरों की मदद से कुछ इस तरह से घोड़ों की दौड़ने की आवाज रिकॉर्ड की जाती है। तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो। नंबर 3, एरोप्लेन की उड़ने की आवाज कुछ इस प्रकार से टायर की मदद से रिकॉर्ड की जाती है। नंबर 4, मूवीज में जब कोई कीचड़ में चलता है तो उसकी कुछ इस तरह से साउंड इफेक्ट निकालकर रिकॉर्ड की जाती है। नंबर 5, मूवीज के अंदर जो बॉम्ब ब्लास्ट होते हैं और जो उनकी फटने की आवाज आती है तो उनकी आवाज कुछ इस तरह से रिकॉर्ड की जाती है।